ये देखिए दोस्तों, ये उसी का भाई है जो कबूतर दिखाया था। इसका भी चेहरे का शौक करिए, बहुत बढ़िया टॉप क्वालिटी। इन पट्ठों का रिजल्ट बहुत अच्छा है, बहुत अच्छे उड़ते हैं। और इसके पर कुंते का शौक करिए, पर के ऊपर है, बहुत बेहतरीन। और ये लिलदुमा कबूतर है, इसकी पूँछ का शौक करिए आप। ये देखिए इसकी पूँछ और इसके पंजे देखिए। लिलदुमे कबूतर बहुत कमी से मिलते हैं अब। और इसके बैटे का शौक कराता हूँ आपको, इसके बैटे का शौक करिए। छोड़ो, ये देखिए इसके बैटे का शौक। और ये दोनों बच्चे 25 दिन के हैं, 25-26 दिन के बच्चे हैं ये। उनका शौक करिए।